Good morning, my dear students. So let's move on to the third day of the online classes of English. Myself, Vineet, your English teacher. So we are in the halfway of the chapter, The Portrait of a Lady, written by Kushwant Singh. I hope all my dear students, you are in the class, you have read the chapter properly and have all submitted the homework. So be punctual, be attentive. Please be serious towards your online classes. Okay. Now, last day we saw how our grandmother and the author were shifted to the city, and what changes happened in the life of grandmother because of this shift. Now let's see what other things happened because of the shifting. Okay. And let's see what happened to the grandmother towards the end of the chapter. So when years rolled by and when the author Kushwant Singh went up to university, so he reached college level, and I went up to university, I was given a room of my own. So he grew up to be a little bit older, so he was given a room of his own for maybe a little bit privacy, and he has to study a lot for a good, better atmosphere. He was given a room of his own. The common link of friendship was snapped. So common link of friendship was snapped means the friendship with my grandmother. You know, though after shifting to city, they both shared a room. So room mein to kam se kam unko room mein to milte the, but abhi author ko akela ek room mila to ek common link of friendship idhar stop ho gaya grandmother ke saath. My grandmother, so what she did, she never used to complain about anything. She accepted her seclusion. Seclusion matlab to remain away from others. Dusron se dur hone ka ye particular situation unhone accept kar liya with resignation. Resignation matlab kuch unpleasant cheez ko accept karna. Kuch unpleasant situation ko our grandmother ne accept kar liya already. That is, the statement means that grandmother accepted her separation from others. She came to, she knew that this is going to happen. So without any objection, किसी चीज को accept करना, किसी unpleasant चीज को accept करना, and she accepted here the seclusion. This is दूसरों से अलग होने का वो situation को उन्होंने accept कर लिया. She rarely left her spinning wheel. So always what she does, उसने spinning wheel पे spend करते हैं to talk to anyone. So हमेशा अपने spinning wheel पे रहते हैं वो, और किसी से बात करना नहीं चाहते, वो हमेशा अपने आप से दूर आइसोलेटेड रहना चाहते हैं वो. फ्रॉम सनराइज टू सनसेट, सुबह से डॉन टू डस्क, पूरा टाइम शी सैट बाय अ व्हील. तो हमेशा अपने व्हील के पास रहना पसंद करते हैं, स्पिनिंग व्हील के पास. स्पिनिंग एंड रिसाइटिंग प्रेयर, तो हमेशा प्रेयर करते हैं, मतलब स्पिन करते हैं साथ साथ. आपको ऑलरेडी मालूम है हाथ में रोसरी बेड्स होता है, उसको स्पिन करते वो प्रेयर करते, उसको ऐसे हाथ में रखे वो प्रेयर करते, ठीक है. तो शी वॉज ए वेरी रिलीजियस पर्सन एज यू ऑलरेडी नो. ओनली इन द आफ्टरनून शी रिलैक्स फॉर ए वाइल. तो आफ्टरनून में थोड़ा टाइम अपना स्पिनिंग व्हील छोड़ के वो रिलैक्स करते, बट उस समय भी वो कुछ करते हैं, देखते क्या करते हैं वो. शी ओनली इन द आफ्टरनून शी रिलैक्स फॉर ए वाइल टू फीड द स्पैरोस. और उस समय आधा घंटे के लिए वो अपना स्पिनिंग व्हील छोड़ के रेस्ट करते हैं, उस समय क्या करते हो पैरों उसको फीड करते हैं. और इसका खासियत क्या देखो, व्हाइल शी सैट इन द वेरांडा ब्रेकिंग द ब्रेड इनटू लिटिल बिट्स. तो ब्रेड को टुकड़ा टुकड़ा करके पैरों को खिलाते हो. हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स कलेक्टेड अराउंड क्रिएटिंग ए वेरिटेबल बेडलाम ऑफ चिरपिंग. तो बहुत सारे स्पैरोस जब वो अपना टुकड़ा करके स्पैरोस को फीड करते हैं, तो बहुत सारे हजारों काउंट नंबर्स में पैरों से उनके चारों ओर बहुत सारा चू चू करके आवाज निकाल के वो उनके चारों तरफ घेर के रहते हैं. वेरिटेबल बेडला मतलब उनका चिड़िया का आवाज निकाल के उनके चारों तरफ चिल्ला चिल्ला के उनके चारों तरफ रहना. सम केम एंड पर्च ऑन ए लेग. तो इतना फ्रीडम था कि कुछ उनके लेग पे आके बैठते हैं. अदर्स ऑन ए शोल्डर्स, इतना है कि उनके शोल्डर्स पे भी आके वो मतलब खड़े होते हैं बर्ड. सम इवन सैट ऑन हर हेड, इवन इतना भी कि उनका सिर पे भी जाके खड़े होते हैं कुछ बर्ड.
शी स्माइल्ड बट नेवर शूड देम अवे. वो जब भी वो अपने पैरों में, हाथों में, पैरों में हो, शोल्डर पे हो, सिर पे हो, जाके पंच करते हो तो हमारे ग्रैंड मदर कुछ नहीं बोलता, बस स्माइल करते रहते. एंड व्हाट इज इट, शी नेवर उनसे अच्छा भागो हटो ऐसा कुछ नहीं बोलता. एंड दैट हाफ एन आवर इट यूज टू बी द हैप्पीएस्ट हाफ आवर फॉर द डे फॉर हर. तो उस ग्रैंड मदर के लिए सबसे उस दिन का सबसे हैप्पीएस्ट हाफ आवर हुआ करते थे जब वो पैरों को फीट करते. तो मैंने आपके एक क्वेश्चन की उनका एक दिन का सबसे हैप्पीएस्ट मोमेंट कौन सा है, वो यही है जो हाफ एन आवर वो पैरों को फीट करते. क्लियर? ओके, लेट्स मूव ऑन टू दी नेक्स्ट पैराग्राफ. वेल, आफ्टर यूनिवर्सिटी के पढ़ाई के बाद हमारे ऑथर बाहर जाते हैं, अब्रॉड जाते हैं पढ़ने के लिए. व्हेन आई डिसाइड टू गो अब्रॉड फॉर फर्दर स्टडीज, आई वॉज श्योर माई ग्रैंड मदर वुड बी अपसेट. तो आपको मालूम ही होगा, आप अगर अपने घर से दूर जाते हैं तो आपके पेरेंट्स और आपके ग्रैंड पेरेंट्स थोड़ा सैड होते हैं. बट वॉट हैपन टू अवर ग्रैंड मदर, देखो ऑथर की ग्रैंड मदर को, आई वुड बी अवे फॉर 5 ईयर्स. तो 5 लॉन्ग ईयर्स के लिए मैं बाहर रहेगा, अब्रॉड रहेगा. एंड एट हर एज वन कुड नेवर टेल, और उनके उम्र का कोई बोल नहीं सकता. व्हाट डज दैट मीन, कि वो इतना एज है कि शायद हो सकते हैं 5 साल के बाद जब मैं वापस आएगा शी माइट नॉट बी अलाइव. ऐसा भी हम उम्मीद कर, मतलब ऐसा भी सोच सकते हैं. वी कैन नॉट इमेजिन दैट इतना 5 साल भी वो जिंदा रहेगा. बट व्हाट हैपेंस एंड व्हाट हैपेंस शी, बट माई ग्रैंड मदर कुड, बट मेरा ग्रैंड मदर कोई सेंटिमेंटल नहीं था, इमोशनल नहीं था. शी वॉज वेरी स्ट्रांग, शी वॉज नॉट इवन सेंटिमेंटल. कोई तरह का इमोशन उन्होंने दिखाया ही नहीं. शी केम टू लीव मी एट द रेलवे स्टेशन बट इट नॉट टॉक और शो एनी इमोशन. इवन मुझे गुड बाय करने के लिए वो ग्रैंड मदर खुद रेलवे स्टेशन पे आया बट कुछ बोला नहीं. किसी तरह का इमोशन, किसी तरह का आंसू, किसी तरह का सोरो वो दिखाया ही नहीं. हर लिप्स मूव्ड इन प्रेयर. उस समय भी क्या करते, शी वॉज प्रेइंग, हर मूव हर लिप्स वर मूविंग टू सम प्रेयर. हर माइंड वॉज लॉस्ट इन प्रेयर. इवन उस समय भी शायद हो सकते हैं अपना इमोशंस को छुपाने के लिए शी टुक द हेल्प ऑफ प्रेयर. शी वॉज प्रेइंग एट द टाइम विदाउट शोइंग एनी इमोशन. ओके, हर फिंगर्स वर बिजी टेलिंग द बेड्स ऑफ अर रोसरी. और वो फिंगर्स से बिजी बिजी अपना रोसरी बेड को गिन रहे थे. साइलेंटली शी किस्ड माई फोरहेड. और समय वो चुपचाप आकर जब मैं विदा ले रहा था, मेरे पास आया और मेरे फॉरहेड में शी किस्ड मी ऑन माई फॉरहेड. एंड व्हेन आई लेफ्ट, और जब मैं छोड़ के उस ट्रेन में चढ़ के गया तो आई चेरिश्ड, आई रिमेम्बर्ड हैपली द मॉइस्ट इम्प्रिंट. तो ग्रैंड मदर ने मेरे फॉरहेड पे किस किया था, उसका मॉइस्ट, उसका नमी, उस किस का नमी मुझे याद रहा. एज परहैप्स द लास्ट साइन ऑफ फिजिकल कॉन्टैक्ट बिटवीन अस. बट मुझे लगा कि मैं 5 साल के लिए जा रहा है और उन्होंने मुझे मेरे फॉरहेड पे किस किया, शायद ये मेरा लास्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट होगा मेरे ग्रैंड मदर के साथ. क्या ऐसे होगा, लेट्स सी आगे के पैराग्राफ. बट दैट वॉज नॉट सो. बट ऐसे नहीं हुआ. आफ्टर 5 ईयर्स आई केम बैक होम एंड वॉज मेट बाई हर एट दी स्टेशन. तो 5 साल बाद जब मैं अब्रॉड से वापस आया, शी वॉज एट द स्टेशन टू रिसीव मी. तो मेरे ग्रैंड मदर मुझे रिसीव करने के लिए स्टेशन पे आया हुआ था. तो लेट्स सी एनी चेंज इन हर. शी डिड नॉट लुक ए डे ओल्डर. 5 साल बाद मैं आया बट उनको जब मैं 5 साल पहले छोड़ा ठीक उसी तरह लग रहा था, एक दिन का भी बूढ़ा नहीं लग रहा था मैं उनको. शी स्टिल हैड नॉट टाइम फॉर वर्ड. अभी भी जब मुझे मिला शी डिड नॉट से एनीथिंग. नाउ ऑल्सो शी वॉज साइलेंट एंड वाइल शी क्लास्प मी इन हर आर्म्स. उन्होंने मुझे गले लगाया, मुझे हाथों से ऐसे लिया. आई कुड हियर हर रिसाइटिंग अ प्रेयर. है मेरा पोता या ऐसे कुछ बोला नहीं वो. शी जस्ट हेल्ड मी इन हर आर्म्स एंड एट द टाइम ऑल्सो आई कुड हियर हर शी वॉज प्रेइंग. उनका प्रेयर सुनकर सुन सकते थे मैं उस समय. इवन ऑन द फर्स्ट डे ऑफ माई अराइवल, मेरे आने का फर्स्ट डे, नॉर्मली सारा ग्रैंड मदर्स बहुत हैप्पी होगा बट इट वॉज नॉट द केस ऑफ माई ग्रैंड मदर. हो सकते वो बाहर दिखा नहीं रहो. हर हैप्पीएस्ट मोमेंट वर विद द स्पैरोज. उस समय भी जिस दिन पोता 5 साल बाद बाहर से आया, उस दिन भी ग्रैंड मदर के लिए सबसे हैप्पीएस्ट टाइम
पैरों के साथ स्पेंड किया हुआ वो आधा आवर हाफ एन आवर सब होम शी फेड लॉन्ग रन विथ प्रिविलेज रिबूज, और इस समय वो उनको फीड कर रहा था और कुछ सीरियसली मतलब ज्यादा सीरियस नहीं, छोटा मोटा कोल्ड ड्रिंक्स के साथ रिड्यूस मतलब कुछ कोल्ड ड्रिंक, अरे जाओ भागो, अरे हटो, इस तरह का बातें करते हुए पैरोस से बात कर रहे थे। प्रिविलेज रिब्यूट मतलब नॉट सीरियसली कोल्ड ड्रिंक, पैरों से बात कर रहा थोड़ा कोल्ड ड्रिंक, उसको डांटना टाइप का, नॉट ए सीरियस डांटना, थोड़ा हंसी मजाक में। इन द इवनिंग तो बट उस दिन शाम जिस दिन मैं आया था उस दिन शाम को इवनिंग टाइम पर कुछ चेंज हुआ। व्हाट इज दैट? इन द इवनिंग ए चेंज केम ओवर हर, समथिंग सम चेंज केम ओवर हर, शी डिड नॉट प्रे, सो आई सॉ फॉर द फर्स्ट टाइम दैट वो प्रे नहीं कर रहे थे। शी कलेक्टेड द वुमेन ऑफ द नेबरहुड, अपने पड़ोस का सारा वुमेन्स को इकट्ठा किया, एंड व्हाट शी डिड, गॉट एन ओल्ड ड्रम, पुराना घर पे पड़ा पुराना छोटा फोटा एक ड्रम था, उसको निकाला और एंड स्टार्टेड टू सिंग, उसके ड्रम को मारते हुए वो पुराना रिलीजियस कोई सॉन्ग वगैरह गाने लग गया। फॉर सेवरल आवर्स शी स्टम्ब्ड, स्टम्ब्ड मतलब मारते गए वो ड्रम, द सैगिंग मतलब थोड़ा इतना अच्छा कंडीशन में नहीं था, पूरा कंडीशन वाला वो ड्रम को, उस स्किन्स ऑफ द डिलैपिडेटेड ड्रम मतलब डिलैपिडेटेड मतलब इन ए बैड कंडीशन वाला उस ड्रम को, ड्रम वॉज नॉट न्यू, पुराना ड्रम था थोड़ा इधर उधर थोड़ा लूज हो गया था, उस ड्रम को मारते हुए वो बहुत घंटों तक गाते रहा, प्रेयर करते रहा या जोर से गाते गए। एंड किसका गाना? एंड सैंग ऑफ द होम कमिंग ऑफ वॉरियर्स, मेरे पुराने टाइम पे जो महाराजा महाराजा वगैरह जंगल में जाया के शिकार के लिए गया या किसी युद्ध के लिए गया के वापस आने का वो गाना सॉन्ग गाने लग गया वो वैरियर्स का। वी हैड टू परसुएड हर टू स्टॉप टू अवॉइड ओवर ट्रेनिंग, हम उनको जाके बोलना पड़ा, ग्रैंड मदर आप थोड़ा एज है अपना सिंगिंग स्टॉप कर दो, नहीं तो बहुत ओवर ट्रेनिंग हो जाएगा, ऐसा बोल के हम उनके स्टॉप करने के लिए बोला। दैट वॉज द फर्स्ट टाइम सिंस आई हैड नोन दैट शी डिड नॉट प्रे, तो ये सॉन्ग शी वॉज सिंगिंग और अपना प्रेयर छोड़ छोड़ा था वो, मतलब शी वॉज नॉट प्रेइंग, एंड पहली बार में एवर सिंस आई वॉज बॉर्न आई एम सीइंग हर दैट शी वॉज नॉट प्रेइंग। आई वॉज वेरी मच सरप्राइज कि मेरा ग्रैंड मदर को मैं पहली बार देख रहा था शी वॉज नॉट प्रेइंग। ओके, नेक्स्ट मॉर्निंग शी वॉज टेकन इल, तो वो गाने के बाद नेक्स्ट डे देखा कि शी वॉज वेरी इल, हम घबरा गया, शी वॉज अपने बिस्तर पे था, शी वॉज इल, इट वॉज अ माइल्ड फीवर, तो हम देखा था कि हल्का सा बुखार था उसको, थोड़ा फीवर हो गया, एंड द डॉक्टर टोल्ड अस दैट इट वुड गो, तो डॉक्टर बोला हल्का सा बुखार है, मामूली सा बुखार है, सही हो जाएगा। बट ताजुब की बात है, माई ग्रैंड मदर थॉट डिफरेंटली, उन्होंने अलग सा सोचा, शी टोल्ड अस दैट हर एंड वॉज नियर, तो ग्रैंड मदर को लग रहा था कि उनका लास्ट डेज आ गया है। शी सेड दैट सिंस ओनली ए फ्यू आवर्स बिफोर द क्लोज ऑफ द लास्ट चैप्टर ऑफ लाइफ, तो मेरा लाइफ का लास्ट चैप्टर मतलब उसका टाइम आ गया, लास्ट टाइम दैट इज ओनली फ्यू आवर्स लेफ्ट है दैट शी हैड ओमिटेड टू प्रे, तो प्रेयर छोड़ने का रीजन क्या है, उनको खुद ही लग रहा था कि उनके लाइफ का लास्ट मोमेंट आ गया, दैट्स व्हाई शी स्टॉप प्रे, शी वॉज नॉट गोइंग टू वेस्ट एनी मोर टाइम टॉकिंग टू अस, और उन्होंने ये भी बोला कि उनको अकेले छोड़ने के लिए वो किसी से बात करना नहीं चाहते क्योंकि उनका आखिरी क्षण आ गया। दैट वॉज द लास्ट थिंग शी कम्युनिकेटेड टू दी फैमिली मेंबर्स। लेट्स सी व्हाट हैपेंड, वी प्रोटेस्टेड, हमने बोला नहीं ग्रैंडमा ऐसा नहीं होने वाला, बट शी इग्नोर्ड अवर प्रोटेस्ट, बट उन्होंने अपना हमारा बातें को टाल दिया। शी ले पीसफुली इन बेड प्रेइंग एंड टेलिंग अ बेड, वो अपने बिस्तर पे लेटा शांति से और अपने हाथों पे वो ग्रोसरी बेड भी था। इवन बिफोर वी कुड सस्पेक्ट, हमें कुछ शक होने से पहले शी स्टॉप मतलब हर लिप स्टॉप मूविंग, उनका प्रेयर करने वाला वो लिप स्टॉप हो गया, एंड द रोसरी फेल फ्रॉम अवर लाइफलेस फिंगर्स, और उनका हाथ से वो बेड रोसरी बेड जो वो माला था जो वो ऐसे प्रेयर करते समय यूज करते वो नीचे गिर गया। ए पीसफुल पैलर स्प्रेड ऑन अवर फेस, एक शांति से एक उनका चेहरा का कलर येलो पेल कलर हो गया, एंड वी न्यू दैट शी वॉज डेड,
डेथ, और उस समय हमें पता लग गया कि हमारा ग्रैंड मदर हमें छोड़ के चला गया है, शिवा नो मोर। तो उस समय वो बेड पे लेटा हुआ था और उनका मुंह बंद हो गया और हाथ से वो रोटरी बेड गिर गया, तो उस समय हमें पता चला कि शी वाज डेड। तो क्या किया उसके बाद, क्रिमेशन का कुछ करना है, बी लिफ्टर ऑफ द बेड, तो हमने उसको बेड से उतार निकाला, मतलब उठाया। एंड इस कस्टमरी तो रीति रिवाज होता है, देखो आपको मालूम है डेड होने के बाद कुछ करना, कुछ कस्टमरी कुछ होता है, तो एज इज कस्टमरी लेड हर ऑन द ग्राउंड, ग्राउंड पे लिटाया एंड कवर्ड हर विद ए रेड श्राउड, और लाल कपड़ा से उसके ऊपर बिछाया, हमने नीचे जमीन पे लिटा के उसके ऊपर लाल कपड़ा बिछाया। आफ्टर ए फ्यू आवर्स ऑफ मॉर्निंग, कुछ टाइम का शोक मतलब मॉर्निंग उनको रखने के बाद, दुख आचरण के बाद, वी लेफ्ट हर अलोन टू मेक अरेंजमेंट फॉर अ फ्यूनरल, उनका फ्यूनरल के लिए अरेंज करने के लिए हमने हम उधर से निकल पड़ा, थोड़ी देर उनके पास बैठा हम। उसके बाद उसका क्रिमेशन के लिए या उसका फ्यूनरल के लिए क्या कुछ करना है उसका काम के लिए हम उधर से निकल पड़ा। इन द इवनिंग वी वेंट टू हर रूम विद ए क्रूड स्ट्रेचर टू टेक केयर टू बी क्रिमेटेड, उसका क्रिमेशन करने के लिए शाम को हम उनके पास गया और एक स्ट्रक्चर, मालूम है स्ट्रक्चर जिससे हम बॉडी लिटाते हैं, अच्छा नहीं, थोड़ा पुराना एक स्ट्रक्चर पे उसका बॉडी को रखा और उसको उठा के बाहर लेके आया। सो इन द इवनिंग वी वेंट टू अवर रूम विद ए क्रूड, क्रूड मतलब नॉट दैट प्रॉपर, एक सिंपल सा स्ट्रक्चर को निकाला और उसको उठा के क्रिमेशन के लिए लेके गया। द सन वॉज सेटिंग, तो सूर्यास्त होने का टाइम था, आंधी had lit her room and veranda with a blaze of golden light, और शाम के टाइम था तो रोशनी आकर उसका कमरे के अंदर सब तरह गोल्डन कलर का हो गया था रंग। देखो सूर्यास्त के टाइम पे जो रोशनी सूरज का आ रहा था अंदर, उसके रूम के अंदर वगैरह वो गोल्डन कलर हो गया था। सो वॉट हैपेंड दैट टाइम, वी स्टॉप हाफ इन द कोर्टयार्ड, जाते जाते हम बीच रास्ते पे रुक गया, कोर्टयार्ड पे रुक गया, कोर्टयार्ड पे इसलिए रुका क्योंकि all over the veranda and in her room right up to where she lay dead, so pura veranda mein unka kamre tak jahan pe unka body rakha tha pura jagah pe kaun tha dekho, all over the veranda and in her room right up to where she lay dead and stiff wrapped in the red shroud, jahan pe unko kapde lal kapde pe cover kiya tha, us pura jagah pe thousands of sparrows sat scattered on the floor, pura thousands of sparrows idhar udhar scattered हुआ था उस रूम पे, रूम पे वेरांदा पे हर जगह पे, as if they were also mourning, वो भी दुख आचरण कर रहा था। There was no chirruping, उस समय वो लोग बिल्कुल, देखो normally हर दिन जब वो grandmother से उनको मिलने के लिए आते थे तो पूरा आवाज करके चिल्ला चिल्लाते थे, अभी no sound, they were all very silent, शायद वो grandmother को ढूंढ रहे होंगे, they were all in silence. We felt sorry for the birds and my mother fetched some bread for them. हमें उस बर्ड के लिए बुरा लगा, बहुत बुरा लगा, और मेरे मम्मी ने क्या किया, कुछ ब्रेड तोड़ के दे दिया स्पैरोस को खाने के लिए। The sparrows took no notice of the bread, but जब उनको लगा कि ग्रैंड मदर नहीं है फीड करने के लिए, ग्रैंड मदर को कहीं भी नहीं दिख रहा, इसीलिए वो लोग वो एक भी टुकड़ा ब्रेड खाया नहीं। When we carried my grandmother's corpse off, और जब हम उसका dead body उठाकर उधर से लेके गया, they flew away quietly. जब हम grandmother को उधर लेके गया तो चुपचाप सारे birds उस जगह से उड़के चले गया। Next morning, the sweeper swept the breadcrumbs into the dustbin. और अगले दिन sweeper आकर ये सारा, sparrows ने एक टुकड़ा भी नहीं खाया, तो sweeper आकर सारा निकाल के dustbin में डाल दिया। That's the end of the beautiful chapter, the portrait of a lady. आपको भी अपना grandmother को याद आ रहा होगा, मतलब जो जो उनके पास है, those who are loving their grandmother will be, and those who are away from the grandmother, जो लोग विलेज में है grandmother, उनको मिस कर रहा होगा इस चैप्टर, अगर आप लोग carefully पढ़ा रीड किया होता तो। And now let me give you a few questions. So, next on the question. Explain the happiest half hour of grandmother. I repeat the question. Explain the happiest half hour of grandmother in the city. Second question. What
मेड द ग्रैंडमदर अनहैप्पी इन द सिटी. ग्रैंडमदर सिटी में अनहैप्पी क्यों? व्हाट मेड द ग्रैंडमदर अनहैप्पी इन द सिटी. थर्ड क्वेश्चन, हाउ डिड द ग्रैंडमदर कीप हरसेल्फ बिजी इन द सिटी. I repeat the question. How did the grandmother keep herself busy in the city? As the chapter came to an end, let me give you 2-3 questions more. Next question. How can you say that grandmother was kind towards birds and animals? How can you say that grandmother was kind towards animals and birds? I repeat once again. How can you say that grandmother was kind towards birds and animals? Next, describe the dying moments of the grandmother. मरने के पहले वो क्या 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 चेंज उसमें आया? प्रेयर स्टॉप किया, सिंगिंग स्टार्ट किया, बातें करना छोड़ दिया, ये सब. तो जस्ट से डिस्क्राइब द डाइंग मोमेंट्स ऑफ ग्रैंडमदर. आई रिपीट द फोर्थ क्वेश्चन वंस अगेन. डिस्क्राइब द डाइंग मोमेंट्स ऑफ ग्रैंडमदर. एंड द लास्ट क्वेश्चन, रेडी? प्लीज टेक द नोट. हाउ डिड द स्पैरो रिएक्ट टू द grandmother's death? How did the sparrows react to grandmother's death? I repeat the question once again. How did the sparrows react to grandmother's death? Hope the 5 questions are clear to you. So you may please find out the answer with the help of the book you are having. Any problem to understand the question or any line, anything that will be a silly doubt, let it be a big doubt, please ask me in the query group. I will be there always to clear your doubts. Okay. Now, take down this question. Before the end of the day or next day before 10 o'clock, send this to me positively in the query group. Have a very nice day. Thank you.